ये होम थिएटर है इंटेक्स कंपनी का। देख सकते हैं इसमें 2 स्पीकर दिया हुआ है। ठीक है, इसमें खड़खड़ाहट है, बहुत ही आवाज़ फटा फटा है। देखिए इस तरह से आवाज़ आ रहा है। देखिए ये किस तरह से आवाज़ आ रहा है, फटा फटा आ रहा है आवाज़। ठीक है, इसमें देखिए किस तरह से ठीक है, इसमें आवाज़ देखिए कैसा आ रहा था। ठीक है, तो ये इसी तरह हो रहा है, साउंड प्रॉब्लम है इसका आवाज़। फिर इसको ओपन करके देखते हैं क्या हुआ इसमें। ठीक है, और देखते हैं बड़ा सा ऊपर दिया हुआ, ये इसका पीछे का यहीं से ओपन करना होगा। ठीक है, तो इसको ओपन करते हैं सबसे पहले। तो खड़खड़ाहट जब होता है तो वॉल्यूम का भी प्रॉब्लम रहता है, लेकिन वॉल्यूम सही है इसका। देखने से वॉल्यूम सही लग रहा है, क्योंकि वॉल्यूम बढ़ाने और कम करने से खड़खड़ाहट आता है। ठीक है, ऐसे भी हल्का शॉर्ट होता है तो देता है, और पीएफ शॉर्ट होने से ज़्यादा ये प्रॉब्लम होता है। ठीक है, ठीक है, देख सकते हैं ये इसका बोर्ड है, और देख सकते हैं कंडेंसर। ठीक है, देखने में लग रहा है। तो पीएफ को चेक करते हैं सबसे पहले। ठीक है, तो इस साइड से कर लेते हैं, पीछे से चेक करते हैं इसका पीएफ। ये देखिए ऐसे पीएफ दिया हुआ है यहाँ से यहाँ, और पीएफ मीटर को बजर मोड पर रखेंगे। ठीक है, ये हो गया। और सारे पीएफ को चेक करना होगा बारीकी से। यहाँ पे देख सकते हैं ये 4 पीएफ दिया हुआ है, और 2 यहाँ पर है, ये 4 है। तो ये वाला चेक करते हैं सबसे पहले इधर में। तो ये पीएफ देख सकते हैं यहाँ से यहाँ एक दिया हुआ है, तो ये सही है। ठीक है, शॉर्ट होगा तो कट, खराब होगा तो बीप का आवाज़ आएगा। ठीक है, तो ये सही है। यहाँ पे 2 कंडेंसर दिया हुआ है, और यहाँ से यहाँ ये भी एक पीएफ है। ठीक है,
से यहाँ पर, यहाँ से यहाँ PF दिया हुआ है, ठीक है। और एक ये भी PF है, तो ये शॉट नहीं बता रहा है। और यहाँ से यहाँ पर PF दिया हुआ 4 PF है, ये है, एक ये है, ठीक है। तो इसको ये सही है। और यहाँ से यहाँ एक दिया हुआ है, ये है, और यहाँ से यहाँ एक दिया हुआ है, ये भी सही बता रहा है। लेकिन ये शॉर्ट है लग रहा है, ये PF है, PF ही है, ठीक है। तो इस PF को निकालते हैं सबसे पहले, ठीक है। निकाल के चेक कर लेते हैं और इसको डाल के देखते हैं क्या हुआ है। PF देखिए कैसे ये PF गया है, कहाँ से कहाँ तक। सबसे पहले निकालते हैं, ठीक है, और निकाल कर चेक करते हैं, वो सही रहेगा। इसका नंबर है 2A 104J लिखा हुआ है, ठीक है। और मीटर से चेक करते हैं, सही खराब है या सही है, देख सकते हैं। देखिए खराब है, ठीक है। ये शॉर्ट बता रहा है, ठीक है। इसको चेंज करेंगे, देखते हैं PF इस नंबर का है या नहीं है। ये है नहीं चलेगा ये। और ये मेरे पास है 2A, सेम है 2A 104J लिखा हुआ है, ठीक है। तो हम इसी को देख सकते हैं, इसी को कनेक्ट करते हैं, उसमें डालते हैं, लगाते हैं और यहाँ पर कनेक्ट था, यहाँ पर ज़्यादातर PF ही शॉर्ट होता है, ठीक है। और ये कनेक्शन हो चुका है, फिर भी एक बार मीटर से चेक कर लेते हैं, ठीक है। और ठीक है,
ये सही है, ठीक है, देख सकते हैं ये सही है और इसमें शूटिंग नहीं बता रहा। और यहाँ से यहाँ एक जम्फर दिया हुआ है, ठीक है, और ये इस पिन में है। आईसी का नीचे में 2 पिन होता है ना, उसी में ये कनेक्ट है पीएफ का, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ से ये पीएफ यहाँ पर आया, यहाँ पर एक जम्फर दिया हुआ है, देखिए ये दिया हुआ है रेजिस्टेंस से इधर पहले में, ठीक है। और यहाँ से होकर ये पिन के आईसी के ये इस पिन में जा रहा है, ठीक है, नीचे के पिन में एक पिन में जा रहा है, ठीक है। तो इसको देखते हैं साउंड इसका, ठीक है, सही हुआ कि नहीं। ये देख सकते हैं खरखराहट नहीं है। और देख सकते हैं, ठीक है, ये ठीक हो चुका है। देख सकते हैं इसका साउंड सही हो चुका है, ठीक है। ये ऑफ करने के बाद देखिए, ये देखिए The Bluetooth device is connected successfully. The Bluetooth device is connected successfully. देखिए खरखराहट जरा भी नहीं है, यानी पीएफ शॉट था, ठीक है। ये साउंड देखिए, ठीक है, देखिए, ठीक है। पीएफ ही शॉट था। तब इसी तरह इसको रिपेयरिंग कर सकते हैं, खरखराहट को दूर कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको हल्का फिट करके दिखाते हैं। देखिए यही था, देख सकते हैं क्या परिस्थिति था इसका, ठीक है। इसको सीधा करते हैं। यहाँ से एक वायर टूट चुका है, ठीक है, तो इस वायर को भी कनेक्ट कर देते हैं। तो इसको फिट करते हैं और फिट करने के बाद फिर एक बार आपको साउंड सुनाते हैं इसका।
फिट हो चुका है। साउंड सुनाते हैं सबसे पहले। देख सकते हैं और ये रहा मोबाइल कनेक्ट हो चुका है। ठीक है, तो इसमें देख सकते हैं ये इसका लाइट है। ठीक है, देखिए और पावर प्लग लगाने के बाद देखिए लाइट जलेगा। ठीक है, ये कनेक्ट हो चुका है, ज़रा भी खड़खड़ाहट नहीं है। ठीक है, देखिए देख सकते हैं ऐसा ही हो चुका है। ठीक है, तो इसका पीएफ शॉर्ट था। ठीक है, इसका पीएफ शॉर्ट था। आप इसी तरह रिपेयरिंग कर सकते हैं इसको।